क्या केले से मोटापा होता है? क्या डायबिटीज में केला खा सकते हैं? क्या आपको पता है एक केले के कितने ज्यादा फायदे हैं और क्यों आपको हर दिन एक केला तो खाना ही चाहिए? चलो आज मैं आपको बताती हूँ। पहला फायदा, ये आपकी डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए बहुत ज्यादा अच्छा है क्योंकि बनाना में फाइबर होता है। ये आपको कॉन्स्टिपेशन में तो रिलीफ देता ही है, बट अगर आपको डायरिया जैसे इश्यू भी है तो उसमें भी ये आपको रिलीफ देता है। बनाना आपकी एनर्जी और वाइटैलिटी के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कभी देखा आपने मैचेस के बीच में ब्रेक में प्लेयर्स जो है बनाना खा रहे होते हैं, क्योंकि ये आपको कार्बोहाइड्रेट अच्छा प्रोवाइड करता है और इससे इंस्टेंट बूस्ट ऑफ एनर्जी मिलती है। तीसरा फायदा, ये आपकी बोन हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो अगर आप 40 से ऊपर हो तो आपने नोटिस करा होगा आपकी बोन हेल्थ जो है वो डिक्लाइन करने लग जाती है, उसमें स्ट्रेंथ कम हो जाती है। तो ये कमजोरी ना हो इसलिए आपको एक केला रोज खाना चाहिए क्योंकि उसमें पोटेशियम और मैग्नीशियम होता है जो कि आपकी बोन्स को स्ट्रेंथन करता है। चौथा फायदा, ये आपकी किडनी हेल्थ के लिए बहुत ज्यादा अच्छा है। आजकल जो हम पत्थरी की बीमारी सुन रहे हैं बहुत कॉमन हो चुकी है, उसे भी वॉश आउट करने में बहुत ज्यादा इफेक्टिव होता है ये। पांचवा फायदा, ये आपका वेट लॉस में तो हेल्प करेगा ही, वेट गेन में भी बहुत ज्यादा हेल्प करता है क्योंकि इसमें फाइबर होता है। तो ये आपको ज्यादा टाइम तक फुल रखता है जिससे आपका वेट लॉस ज्यादा जल्दी होगा। वेट गेन अगर आप करना चाहते हैं तो आप इसे दही में या ड्राई फ्रूट्स के साथ या फिर पीनट बटर के साथ लेंगे तो आपका बहुत अच्छा मसल गेन होगा। तो ध्यान रखिए, जब एक ही फ्रूट आपको इतने ज्यादा फायदे दे सकते हैं तो आप उसे मिस कैसे कर सकते हैं डाइट से। ये मेक श्योर दैट यू ऐड वन बनाना every day in your diet for health benefits. And if you want more health tips, don't forget to like and follow.